हेलो गाइस, मेरा नाम है मोहम्मद सफुल्ला। मेरा नाम है नबील कुरैशी। वेलकम बैक टू अवर चैनल फूड हंटर्स। तो आज का हमारा चैलेंज है ईटिंग बर्गर चैलेंज। इसके अंदर 8 मेरे पास है पीसेस, 8 इसके पास है। तो हम शुरू करते हैं। तो देखते हैं कौन पहले खाता है। तो बोतल डाल लेते हैं। तो हमने कोल्ड ड्रिंक डाल दिया। अब चैलेंज शुरू करते हैं। 1 2 3 गो। जल्दी खो यार नबील। तो मेरे भी चीज़ें तेरे भी चीज़ें मेरा खत्म होना है। हाँ, तो जिसमें आसमान जीतता है ऐसे में से क्यों जीत? अच्छी चीज़ें शाहिद शायद असली खाना खा लो। हाँ मान लो। सोच रही है मान लो। कोशिश करते हैं ज़्यादा खा सकूँ, मैंने बस क्योंकि अभी भी मेरे ज़्यादा हैं। तेरे 3 बने, मेरे 2। मुझे लगता है आज का चैलेंज हार जाऊँगा मैं, नहीं खाने हो रहे। कोशिश करता हूँ। कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। ये मसला भी हमेशा होती है। वाह, मेरे से नहीं और खाने वाला। आज का चैलेंज तू जीत जा। बस हार गया। लेकिन अभी भी मेरे ज़्यादा हैं। अभी भी मेरे ज़्यादा हैं। ओहो, अभी भी ज्यादा है। हाँ चल ये खा ले तो तू जीत जा। ये खा ले तो तू जीत जा। तो गाइस, आज के चैलेंज का विनर हूँ मैं और लूजर है नबील। मैं हूँ लूजर। तो मैं जीत गया आज का चैलेंज। तो गाइस, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। गाइस, तो आगे आने वाली वीडियोस में हम 15 वीडियोस के बाद रखेंगे, पनिशमेंट में रखेंगे आगे, ताकि आप लोगों को और अच्छा लगे। सपोर्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।